ओ शिट, कहाँ आ गया यार। ये भाई अपनी वीडियो शूट करते हुए अरे बस कर भाई। चीटिंग करता है तू। फिटिंग कर रहे हैं और बाकी दूसरे में लगना है यार, अभी बाकी है, अभी दूसरे में भी लगेगा। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय सेकंड व्लॉग। तो गाइस, जैसे कि आपने फर्स्ट व्लॉग में देखा कि मेरे साथ कैसा सीन हो चुका था फर्स्ट व्लॉग में ही, तो ये मेरा सेकंड व्लॉग है और हम वहाँ भी चलेंगे कि भाई वो बंदा कल को बुला रहा था, तो आज चलते हैं, देखते हैं भाई क्या कर लेगा वो। और इससे पहले मेरे को कुछ काम भी है, तो पहले वहाँ चलते हैं, उसके बाद हम वहाँ जाएंगे। और हमने हेलमेट में सेटअप भी कर चुका है, यहाँ पे फ़ोन लगाने का और यहाँ माइक, और आज हम ये बैग कैरी करेंगे और बाकी दूसरा माइक मेरे यहाँ लग रहा है। तो गाइस चलो व्लॉग को स्टार्ट करते हैं और बाहर चल के अपने बाइक का लुक दिखाते हैं। ओके गाइस। सो गाइस, हम आ चुके हैं बाहर और आप मेरी गाड़ी का लुक चेक कर सकते हो, कितना प्यारा लुक आ रहा है। और इस बैग का लुक चेक करो भाई, गाड़ी के साथ तो यार अलग ही लग रहा है ये बैग। और बाकी हम आए इस वाली लोकेशन पे, जो कि बंदे यहाँ पे वीडियो शूट करने आते होंगे, उन्हें पता होगा कौन सा लोकेशन है ये। और बाकी गाइस एक जो उसका साउंड सुन सकते हो आप, कितना प्यारा साउंड आ रहा है। बाकी तो भाई और साउंड नहीं दे सकते क्योंकि सामने पुलिस स्टेशन है, कभी मामा यहीं पर आ जाए। तो सबसे पहले भाई लुक चेक करो कितना प्यारा आ रहा है। और बाकी इंडिकेटर डलवा लेंगे यार रास्ते में। और बाकी एक काम और है, तो वहाँ चलते हैं फिर। और उसके बाद गाइस वहाँ चलते हैं, जो कि वो बंदा धमकियाँ दे रहा था, देखते हैं भाई वो बंदा आया है या फिर नहीं। तो चलो गाइस व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलो चलते हैं, सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। यार आवाज़ को कम करके चलना पड़ेगा क्योंकि यार सामने ही पुलिस स्टेशन है। जय भैनी। गाइस मामा जा रहे थे यार, देखा नहीं मैंने। तो चलो भाई पहले जल्दी से चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं भाई दुर्गापुरी वाले रास्ते। और वहाँ से यार हमको ऐसी सीरीज भी डलवानी है इसकी जो इंडिकेटर टूटा हुआ है यार। तो भाई चलो यार, एक तो ये रास्ता ऐसा है यार, ऊपर से इसका टायर भी घिस रहा है, तो गाड़ी थोड़ी दिक्कत हो रही है, यहाँ से वहाँ हो रही है टेढ़ी मेढ़ी यार। चलो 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 यार, यार इसमें पेट्रोल ही डलवाना था यार। चलो फिर इस रास्ते चलते हैं, पेट्रोल ही डलवाना है यार। पहले इसमें पेट्रोल डलवा लेते हैं यार। एक तो यार मेरी गाड़ी में भाई पेट्रोल लेता ही नहीं बिल्कुल भी, मैं रखता ही नहीं भाई पेट्रोल। भाई पेट्रोल रहेगा तो भाई घुमाता फिरूंगा यार। तो यार पहले पेट्रोल पंप ले लेते हैं हम यमुना यार वाले यार। एक तो भाई इनके रास्ते में यार ब्रेकर इतने बने हैं, इसको तो रिमूव किया है। ये देखो एक ही रहा भाई, ब्रेकर पे ब्रेकर डाल रखे हैं यार, पता नहीं क्यों। एक तो इसकी आवाज़ से भाई गाड़ी भी टूं टूं करने लगती है। तो यार पहले चलो लेते हैं भाई पेट्रोल पंप पे, फिर से उसी रास्ते पे जा रहे हैं भाई जहाँ से आए हैं। यमुना यार वाले में पेट्रोल पंप पे डलवा लेंगे भाई, यहाँ वाले पेट्रोल पंप पे तो भीड़ होगी यार। कोई मामा वामा ना मिल जाए, बस मामा वामा का डर रहता और किसी का नहीं रहता। बाकी तो भाई तुम्हारा गाड़ी यूं करके सुई निकाल दे यार, वरना यार भगाऊंगा ना तो फिर यहाँ पे साउंड भी इतना तेज आता है। एक तो यार ये बैटरी रिक्शा वाले को इतना रश होता है यहाँ पे, हर जगह चले जाओ भाई। हमारे इलाके में तो भाई बहुत ही रश है बैटरी रिक्शा वाले को। चल यार चलो फिलहाल तो यहाँ पे है नहीं कोई, इस वाले रास्ते से ले लेते हैं यार। बाहर रोड पे लेना बेकार ही है यार। उनकी लाइफ ठीक है यार, अपना आराम से रिक्शे पे बैठ के चलो, माल लिया यहाँ से वहाँ डाला, आराम से फिर बैठ गए। गाइस पेट्रोल पंप आ गए, यहाँ से पहले पेट्रोल डलवा लेते हैं यार, उसके बाद चलते हैं अपनी लोकेशन पे। ओ भाई रश देख रहे हो आप,
यार मेरे को मिल जाएगा, नहीं मिल जाएगा पेट्रोल, देखते हैं भाई। इसकी माँ का रश कितना है यार। चलो भाई, हमारे वाले में तो नहीं है, पावर वाले में। देखते यार, बंदे इतने देखते हैं यार अजीब ही तरीके से, क्या कहूँ। कैमरा देख के यार देखने लगते हैं बंदे। यहाँ के बंदे यार चोरी बहुत करते हैं। ये देखा कितनी बार पकड़े गए, लेकिन भाई कुछ फ़र्क नहीं पड़ता इनको। मार भी खा चुके हैं लेकिन भाई फ़र्क ही नहीं पड़ता। पेट्रोल ज़रूर चोरी करेंगे भाई। जब भी इनसे पेट्रोल ले लाओ ना तो देखना ज़रूर पड़ता है। चल यार भाई, 200 का डाल देना, 200 200। QR देना भाई, QR QR। सो भाई पेट्रोल तो फिल हो चुका है, अब चलते हैं भाई। QR QR QR। देखो, चलो भाई पेमेंट भी हो चुकी है, अब जल्दी से चलते हैं भाई। ये जो गाड़ी स्टार्ट, और ये धीरे सब भाई निकलते हैं जल्दी से। यार एक तो भाई कार वाला पता नहीं कैसे हिला रहा था यार। तो चलो भाई जल्दी से पहले वहाँ चलते हैं, इसका इंडिकेटर डलवाने, और उसके बाद फिर वहाँ भी जाना है यार। तो जल्दी जल्दी से गाड़ी को निकालते हैं भाई। ये देखो यार, अलग ही साइकिल ला रहा है इनकी आँख। ये देखो ये देखो, साला अलग ही स्पीड में आ रहा भाई। देख रहा कट वाला रास्ता है फिर भी। ओ भाई यहाँ से लेते हैं कट। और भाई मैंने शीशे भी खोल लिया यार, बाकी पीछे देख सकते यार, कदी मामा वामा पड़े रहे पीछे। यार एक तो शीशा लूज हो रहा है भाई। यार मेरे को क्या लगता है कि इसका एग्जॉस्ट हटवाने चाहिए यार, फालतू में गाड़ी वाड़ी पकड़ी गई तो कोई सीन हो जाएगा। और अपनी कोई इतनी भाई बातचीत भी नहीं है यार कि भाई 2 मिनट में गाड़ी छूट जाए। भाई जल्दी से लेते हैं यार, इस वाले रास्ते से लेते हैं यार, क्योंकि आगे खड़े रहते हैं भाई पुलिस वाले। फालतू में लेके कोई फ़ायदा नहीं यार। तो अपने इधर से निकलते हैं भाई, अंदर की साइड से। भाई मेरी, भाई सही बता रहा हूँ, मेरी पुलिस वाले से भाई बहुत ही फटती है, बहुत ज़्यादा। भाई मैं वो राइडर नहीं हूँ यार, ये कट मार के निकाल लिया। बाकी भाई निकाल तो लूँगा यार, लेकिन फिर बाई चांस ये है ना कि पकड़ी गई तो भाई पकड़ी गई, क्या ही कर सकते हैं। रिक्स नहीं लेता भाई, ले लेता हूँ भाई इतना थोड़ा बहुत ले लेता हूँ यार, लेकिन अब इतना भी रिक्स नहीं लेता कि भाई पूरा यूं करकट मार के निकाल दिया, पकड़ा गया तो भाई फिर क्या होगा यार।
इसलिए भाई इस डर से भाई रिस्क लेके निकालता ही नहीं, मैं भाई पीछे से निकाल लेता हूँ। इस वाले रास्ते से आना था भाई हमें, जो कि हम शॉर्टकट लेके भाई गली गली से आ गए, और पल्ली साइड जाना है वैसे हमें यार। बाकी भाई रास्ता तो भाई पहचान गए हुए कौन सा रास्ता है, जो कि यहाँ पे गाड़ियाँ बिकती है, पुरानी सेकेंड हैंड गाड़ियाँ बिकती है भाई, सारी KTM R15 भाई जितनी भी गाड़ी है सारी यहीं बिकती है। बाकी और भाई गाड़ी मांगोगे जीनो से ये सब होगी, वो सब भी मिल जाएगी आपको, अवेलेबल करा देते हैं ये सब। देख सकते हो भाई पूरी गाड़ी की मार्केट है भाई ये वाली। और इस साइड जो है भाई मॉडिफिकेशन की हो जाएगी, यहीं से भाई मैंने ये मॉडिफिकेशन कराई थी। देखो भाई यहाँ पे पूरे पार्ट्स वार्ट्स मिलते हैं, बाकी गाड़ी वाड़ी मिलती है भाई। तो अपने पहले यार जूडियो चलते हैं, वहाँ से टी-शर्ट लेनी है, तो जूडियो लेते हैं भाई पहले, उसके बाद फिर आते हैं यार यहाँ पे इंडिकेटर डलवाने इसका। कहाँ पर है, कहाँ है यार, आगे लेना पड़ेगा, और वहाँ पे फिर पुलिस वाले मिलेंगे यार। एक तो भाई पुलिस वाले से मेरी इतनी फटती है भाई क्या बताऊँ, मेरे को नहीं लग रहा भाई मेरे से ज़्यादा किसी की फटती भी होगी यार पुलिस वालों से। मेन बात यार एक जोश है, एक तो एक जोश से भाई ज़्यादा डर लगता है। इतना डर वैसे नहीं लगता, लेकिन भाई एक जोश है ना, तो एक जोश से ज़्यादा ही डर लगता है यार। बंदा यार आगे तक साउंड चली जाती है, बंदा आगे ही खड़ा हो जाता है पुलिस वाला। कितनी बार तो भाई कट मार के निकाला है, लेकिन भाई हर बार बस थोड़ी सकते हैं यार। ये देखो भाई क्रेटा क्या मॉडिफाइड करवा रखी है बंदे ने, ब्लैक शीशे भाई, शीशे भी देखो इसके, शीशे कितने प्यारे लग रहे हैं। और बाकी भाई इनने टायर भी भाई बाहर को निकाल रखे हैं, मस्त लग रही है यार, बढ़िया मॉडिफिकेशन की है बंदे ने, पैसा खर्च किया कुछ मोटा। और ब्लैक में तो भाई गजब ही लगती है यार। वो यार मैं भाई बहुत आगे आ चुका हूँ यार, मैं यार बहुत आगे आ गया मैं यार, पीछे था, पीछे ही था भाई जहाँ पे था यार, जहाँ पे पहले तो उस साइड ही था यार। अब यार दूसरी साइड कैसे जाऊं यार, रॉन्ग साइड ही लेनी पड़ेगी भाई, पुल के ऊपर का बंद कर रखा है यार, बेंचो रॉन्ग साइड यार, गलत रास्ते पे आ गया भाई, पीछे था यार स्टूडियो, भूल गया यार, ध्यान से उधर गया पूरा यार। यार इसने रुकने को कहा तो मैंने ध्यान नहीं दिया, ट्रक आ रहा था पीछे से, एक ठोकर लगती यार। आगे की साइड स्टूडियो भाई, बहुत ही आगे आ चुका हूँ मैं यार, क्या ही कहूँ भाई, दिमाग ही काम नहीं कर रहा यार। एक तो भाई कंटेंट बिल्कुल समझ नहीं आता भाई, कंटेंट बनाऊँ तो बनाऊँ क्या, इस वाले कट से लेते अपने यार। अब आ गए यार दोबारा, चल भाई चल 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 चल, कोई खड़ा तो नहीं है भाई, नहीं खड़ा है वैसे। रामनगर शादरा ज्योति कॉलोनी यार, एक तो भाई रुकना बहुत ही बेकार लगता है, ऊपर से भाई टाइमिंग देखो यार इसकी माँ का, क्या ही कहूँ यार, इतनी बुरी टाइमिंग। ऑफ कर लेते हैं यार गाड़ी को। A few moments later. चलो भाई अपने गाड़ी निकालते हैं। इतना टाइमिंग का यार कौन ही वेट करता है। हाँ यार रूल तोड़ने चाहिए भाई, इतने नहीं लेकिन थोड़े बहुत तोड़ दो यार, थोड़े बहुत तो हर कोई तोड़ता है। अब इतना भी नहीं किया भाई लाइफ में तो क्या ही किया यार। चलो पहले ऐसे सीरीज डलवाते हैं भाई। यहाँ पे भी देखना भाई कैसे रिएक्शन आएंगे बंदे से, देखेंगे यार। कहाँ पर है भाई इंडिकेटर?
ये लग रहे भाई इंडिकेटर यहाँ पे, पूछते हैं। दिखाओ इंडिकेटर, दिखाओ इसमें। हाँ ऐसी शेप में भाई। यार बढ़िया तो ये भी लग रहा है, काम करो ये लगा दो आप। हाँ ये भी है। डिस्काउंट के साथ क्या पड़ेगा भाई? चलो लगाओ लगाओ। तो भाई अब भाई लगा रहे हैं इंडिकेटर, जो ये कब से टूटा हुआ था। ये पड़ गया भाई आपका मौजपुर और यहाँ से पड़ गया दुर्गापुरी। तो सबसे पहले भाई वाला इंडिकेटर खोलेंगे, उसके बाद भाई लगाएंगे। और भाई यहाँ की सारी मॉडिफिकेशन होती है, यहाँ से लेकर आगे तक जितनी भी है सारी बाइक की मॉडिफिकेशन होती है आगे। बाकी भाई कर रहे हैं भाई अंदर से फिटिंग, इधर से तार की फिटिंग कर रहे हैं। और बाकी दूसरे में लगना यार अभी बाकी है, तो अभी दूसरे में भी लगेगा। कलर बड़ा प्यारा है यार इस इंडिकेटर का, ये देखा मैंने, मेरे को पसंद आया तो भाई अब यही लगवा लिया। सो इंडिकेटर लग चुका है और इसकी लाइटिंग पहले चेक कर लेते हैं कैसी है। तो लाइटिंग देखता कितनी प्यारी आ रही है, इसमें रेड शेप भी आ रही है, रेड लाइट। और बाकी रात को बड़ी प्यारी लगी। और भाई को पहले पेमेंट कर देते हैं, उसके बाद चलते हैं भाई। कितने करना भाई? करो भाई। अरे कलर भाई डालो डाल दो भाई, जो डाल दोगे आप यार वो कर देंगे, डालो तो। अरे डाल दो भाई, ठीक है भाई। चलो भाई 230 रुपये कर देते हैं, इसके बाद चलते हैं भाई अपने। देखो भाई ठीक है। चलो भाई इंडिकेटर डलवा लिया, चलते हैं भाई अपने। टाइम भी ज़्यादा हो रहा है। ओके भाई बंदों का रिएक्शन चेक करो, क्या रिएक्शन आ रहे हैं यार। यार रिएक्शन बड़े बढ़िया लगते हैं, लेकिन भाई जो अजीब नजर से देखते हैं ना यार, वो अलग ही चीज लगता है यार। तो ये रहा भाई ज़ूडियो, चलते हैं पहले, चलते हैं भाई अंदर। ये गाड़ी को लगा लो, चलते हैं भाई। ऑटोमेटिक गेट खुल गया भाई। भाई बॉस की टी शर्ट ऊपर मिलेगी तो ऊपर चलते हैं पहले यार, यहाँ पे टी शर्ट देखते हैं फिर। और ऊपर है यार शायद, यार मस्त हवा आ रही है इस भाई। लुक चेक करो अपने भाई का। और ऊपर है क्या? तो चलो भाई पहले जल्दी से टी शर्ट देखते यार। ये भाई अपनी वीडियो शूट करते हुए टी शर्ट की तरह यार, यहाँ पे लग रही है भाई। भाई टी शर्ट भाई जैसी चाहिए वैसी तो यार मिल नहीं रही। निकालना भाई वाली। यार अलग ही लग रही है टी शर्ट है, ऐसी तो भाई चलेगी नहीं।
बाकी तो भाई हमें टी शर्ट लेनी थी जैसी चाहिए यार, वैसी दिख तो नहीं रही यहाँ पे। छोड़ो भाई, फिर चलते हैं, किसी और दिन देखेंगे या फिर कहीं और से देखने चलते हैं यार पहले। यार मेरे को एक टी शर्ट पसंद आई, सोच रहा है ले लूँ वो वाली, अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, देखते हैं भाई। भाई वही वाली दिखाना एक बार यार जो दिखाई थी उस टाइम। कौन सी टेबल का भाई? यार ये तो भाई वहीं आ गए, वही वाली टी शर्ट यार, ये बढ़िया लग रही है भाई। ये ज़्यादा अच्छी लग रही है यार मेरे को, डबल एक्सल है, एक्सल साइज का शायद वहीं था मेरे ख्याल से। बाकी और देखते हैं यार, आए तो भाई थोड़ा फैला दे यार। वही वाली बढ़िया लग रही है यार, वही वाली करवाते हैं, फिर चलते हैं अपने। वही वाली, ये साइज भाई आ जाएगा। पेटीएम ग्राउंड फ्लोर, भाई ग्राउंड फ्लोर पे जाके पेटीएम करना पड़ेगा। टी शर्ट ले चलो भाई, मैं तो कह रहा हूँ भाई बैग में रख लेता हूँ और चुपचाप निकल जाते हैं। ये है फर्स्ट फ्लोर, यहीं पर टाइम वेस्ट हो जाएगा यार, वहाँ भी चलना है। चलो भाई इसको पहले पेटीएम करता हूँ, उसके बाद निकलते हैं भाई यहाँ से। कहाँ पर से करवाऊंगा यार, यहाँ तो लड़के हैं। चलो जल्दी से पेमेंट करके भाई निकलते हैं यार फिर। चीटिंग करता है तू। जलवा है हमारा। तो भाई यहाँ फिर इतना बोर हो गया, बिजली का क्या करूँ। चलो भाई फिर चलते हैं, इसको रखते हैं जल्दी से बैग में और उसके बाद भाई निकलते हैं घर। कहाँ गई चेन भाई? ओह शिट, कहाँ आ गया यार? सॉरी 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 सॉरी। ये पहना भाई तुम्हारे भाई ने बैग, और
निकलते हैं गाड़ी से। ए चलो भाई खुल जा। देख रहे हो भाई क्या एंट्री भाई तुम्हारे भाई की। ओह, भाई अंदर इतने लोग देख रहे थे यार, नर्वस सा फील हो रहा था भाई। एक तो ये शीशे लगा हुआ ना हेलमेट पे भाई, सही है यार। एक तो शक्ल नहीं दिखी सबको किसी को भाई मेरी। भाई चलो यार अब सीधा घर को ही चलते भाई, थक गया बहुत यार, कहाँ ही जाऊँ अब। चलो भाई घर को निकलते हैं फिर सीधा। जल्दी से भाई भगा भगा के घर पे निकलो यार। एक तो भाई सुबह जिम जाता हूँ यार, पूरी बॉडी में पेन हो रहा है, और जहाँ जाना था भाई वहाँ भी नहीं जा पाए। कल चलते हैं फिर देखते हैं यार। छोड़ो यार क्या ही चलना, फालतू की चोचलेबाजी। अपना भाई ब्लॉग बनाओ, अपने से मतलब रखो, क्या यार फालतू मैटर में पड़ा ना। चल भाई चल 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 चल, चल। यार गली से आना था यार। चलो कोई नहीं, अब आगे से लेते हैं और जल्दी से भाई घर को निकालते हैं यार। जल्दी सब निकालते हैं भाई। मरता बच गया भाई, बच गया बच गया बच गया। चलो कोई नहीं, होता है कभी कभार होता है। साला भाई गाड़ी रोकते ही नहीं यार। एक तो ये सरकारी काम होता है ना। अबे भाई तेरा कूड़े का काम सरकारी का है, एट में चल रहा भाई, एट में रहते भाई सरकारी काम है, क्योंकि जो का देखा जाएगा। ऊपर से भाई बस वाले भी भाई ऐसी हैं, वो भी भाई ऐसी स्पीड में चलाएंगे भाई, रोकते नहीं है वो भी जल्दी गाड़ी से। फिलहाल तो यार अपने निकलते हैं भाई, कैसे भी करके जल्दी से भगा के भाई। यार एक तो जाम भाई दिमाग खराब कर देता है यार, क्या ही बताऊं। यार जाना तो यहाँ से वैसे, लेकिन भाई यहाँ पे बहुत रश हो रहा होगा, तो इधर से निकालते हैं यार गली से, और अपने भाई घर को निकलते हैं यार सीधा। ब्लॉग को एंड करते हैं यार आगे जाके, पहले यहाँ से निकल जाए। चल भाई चल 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 चल। यार क्या कर रहा है, बढ़ा ले भाई, फोन पे बात कर लियो। ऐसा साउंड ना दो ना भाई जब तक का रास्ता नहीं मिलता यार। चलो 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 चलो, यहाँ पे मामा ना खड़े हो यार। चलो यार, अरे अरे अरे, एक तो भाई यहाँ पर भाई जाम लगता है दोपहर के टाइम, निकलना मुश्किल हो जाता है भाई। यहाँ पे कोई खड़ा भी नहीं होता जाम खुलवाने को। ऊपर से भाई देखा होगा अभी आपने यार, गाड़ी कैसे निकल रही थी, कोई गाड़ी यहाँ से निकल रही है, कोई गाड़ी यहाँ से निकल रही है। एक्सीडेंट तो भाई यहाँ का रोज का समझ लो कि एक्सीडेंट भाई होने ही होना है। चलो यार अब जल्दी से भाई घर को लेते हैं। ओ शिट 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 यार, कोई बाजार है आज यार, गलती जगह से ले ली मैंने। देखो भाई बाजार से कैसी गाड़ी निकालनी पड़ रही है, कैसे मिलती है भाई साइड, हॉर्न से तो भाई बिल्कुल नहीं मिलती। चलो यार अब आ चुके हैं हम घर, और यहीं पे करते हैं भाई ब्लॉग का एंड। तो चलो जी गाइस हम आ चुके हैं घर पे, और ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। और बाकी हम वहाँ गाइस जा नहीं सके, और भाई मेरा मन भी नहीं था वैसे जाने का, और टाइम भी ज़्यादा हो चुका तो जा नहीं सके। क्या ही भाई फालतू के लफड़े पड़ना, अपना ब्लॉग पे ध्यान दो, अच्छा अच्छा कंटेंट लाओ, ब्लॉग लाओ। और गाइस अब बढ़िया बढ़िया ब्लॉग लाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दो।
तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट व्लॉग में। ओके।